हेलो रीना जी, आज मैं बड़े प्यार से खास आपके लिए शायरी बनाया हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको शायरी पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। खुद से ही सवाल पे सवाल करके खुश हूँ मैं, कि खुद से ही सवाल पे सवाल करके खुश हूँ मैं। दीवानों की तरह अपना हाल करके खुश हूँ मैं, अपना हाल करके खुश हूँ मैं। जानता हूँ कि वो बस मेरे ख़यालों में ही तो है मेरा, मगर इस ख़याल का ख़याल करके खुश हूँ मैं, मगर इस ख़याल का ख़याल करके खुश हूँ मैं रीना जी।